पीछे आप साफ तौर पर देख सकते हैं लोगों ने अपनी दुकानों के बाहर सफेद घेरे लगाए हुए हैं। Usually this place will be buzzing with people. As you can see, are completely empty and few cars are there are of the people who are here to buy some essential goods. So we report from ground zero. Let's go a little ahead and see what people have to say. I'm coming to you from the Mambalam market. Usually this place will be buzzing with people. You would hardly be able to even walk through the road. But right now, as you can see, it's absolutely quiet and there's no one on the roads. In fact, there's only one or two customers in alternate shops. And like you can see behind me, all the shops are open and the shopkeepers told that they're open as usual from 8 or even earlier in the morning, but they've been told to shut by 7 or 8 in the evening. Police come around to check at least 10 times in the day and ensure that customers are standing at least at a 1-2 feet gap away from the shopkeepers and from each other as well. And like you can see behind me, shopkeepers too have been taking precautions and wearing gloves and masks. Meanwhile, here at medical shops, they said that only one customer is allowed inside at a time and they instruct the rest of them to stand in an orderly fashion with one arm distance outside. Tamil Nadu police have booked nearly 1,274 people for various violations during the lockdown in the state just in the first day of the lockdown. Now, at least 6 persons have been booked for violating quarantine norms. Right now, I'm at Jopling Road in Lucknow's Hazirganj area. The lanes, as you can see, are completely empty and few cars are there are of the people who are here to buy some essential goods. On the right is a medical shop which is open and people are inside buying medicines, while all the other shops in the same lane are completely closed. On the left is a departmental store of which the shutter is half open so that the people don't cluster inside the shop and can go one by one. कभी भी आप आते तो मिलता है कि कुछ नहीं, कभी भी हमें आना भी नहीं चाहिए. हाँ हाँ, उस टाइमिंग है, उस टाइम में आके ले लेना चाहिए, उसी टाइम में आके ले लेते हैं. अच्छा, सवेरे दूध मिल ही रहा है यहाँ पे. हाँ. और भी जगह मिल रहा है. हाँ. सामान भी दिन भर खुलती नहीं है क्योंकि इनको भी सामान लेने जाना पड़ता है. सामान इनके पास आ नहीं रहा है, पीछे से अपने आप खुद ही लेकर आते हैं लोग सामान. तो उसकी देर दुकान बंद करते हैं, फिर आके खोल देते हैं लोग. कर रहे हैं काम, ठीक है. पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है सामान? नहीं, नहीं, और आप कुछ मेंटेन कर रहे हैं कि एक टाइम पे इतने लोग आए या कुछ डिस्टेंस मेंटेन? ये दो दो ग्राहक आते हैं, चार चार ग्राहक आते हैं, लेके चले जाते हैं, फिर दो चार आते हैं. अच्छा, और आपको सामान सब पीछे से पूरा मिल रहा है? नहीं, पीछे से तो पूरा नहीं मिल रहा है. अच्छा, माल की जितना माल की कमी महसूस होने लगी. अच्छा, तेल नहीं है, रिफाइंड नहीं है. हाँ. और आटा नहीं है. हाँ. जरूरत की चीजें जो हैं. हाँ. हम लोग को अवेलेबल नहीं हो पा रही. अच्छा, और आपके साथ लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नमेंट अथॉरिटी सब काम कर रहे हैं ठीक से या उनसे? नहीं, वो लोग तो ठीक काम कर रहे हैं. अच्छा, वो लोग तो आदेश कर रहे हैं. हाँ. लेकिन होलसेल मार्केट में माल मिल रहा है? होलसेल मार्केट में नहीं मिल रहा. तो मिल रहा है. हाँ. लेकिन वो कोई पूरा नहीं मिल रहा. तो अच्छा. दुकानें खुली हैं, कुछ बंद है. और दाम वही है? दाम में तो कोई ऊपर नीचे कुछ है? दाम में कुछ तो बढ़ोतरी है. So this is my locality and this is actually right opposite my house, and usually there are shops here, and today too we can see that there are vegetable shops that have come here. There's a car which is now unloading new vegetable to the spot. Dada, apna raste kono problem hoyechilo? Na. Raste kono police ba keu dhorechilo? Dhoreni, dhoreni. Janne ki kotha theke aschen apni? Chhoba. Acha, to keu dhoreni to? Dhoreni. So these people saying that they didn't face any problems with the cops. Yesterday, of course, Chief Minister Mamata Banerjee very categorically told the police force and asked the local police officers especially to ensure that those getting vegetables and other essential services are not stopped from putting up their shop. ঠিক ঠাক আসছে আপনারা ঠিক ঠাক আসতে দিয়েছিল আজকে কোথা থেকে আসছেন আপনি আমি রুবি থাকি I am right now standing at the Kirana Road of Munger, and you can see behind me all these Kirana shops are closed. Despite the relaxation, the government has just not allowed these Kirana people to open their stores. बंदी की वजह से काम धाम बढ़िया नहीं चल रहा. और क्या, सुबह में
थोड़ा बहुत बिक्री के लिए देता है मैं तो ये कितना दिन तक ये सामान रह पाएगा जो रखा हुआ है यहाँ? ये सब पैकार लोग बिक्री होता है रोजाना, आ रहा है रोजाना जा रहा है, तो पूरा बिक्री हो पा रहा है? हाँ, थोड़ा बहुत बचा हुआ, जैसे जो रोजाना हो जाना चाहिए उस हिसाब से नहीं होता है। और आपकी बिक्री वगैरह हो पाई? थोड़ा बहुत हो रहा है, ये तो 2 घंटा सुबह में 1 घंटा दोपहर में बेचे हैं, घर में बैठ के भी नहीं लगाना है, दूरी डिस्टेंस बनाए रखना पड़ता है। लेकिन प्रशासन ने पूरा दिन क्यों बंद कर दिया, क्योंकि किराना वगैरह को तो छूट मिला था? किराने का छूट मिली हुई थी, लेकिन पब्लिक जो है ना सर, पब्लिक नहीं कंट्रोल हो पा रहा, प्रशासन छूट दिया है, पब्लिक एक बार भीड़ लगा दिया, लेकिन पब्लिक क्या, पब्लिक को होकर लग रहा है शॉर्ट ना हो, इस कारण से पब्लिक एक दूसरे पर ज़्यादा टूट पड़ रहा, इस कारण से हम लोग उसी हिसाब से डिस्टेंस का कारण के उस हिसाब से करते हैं। और जैसे कि किराने का तो ऑलरेडी मेडिकल ये सब छुट्टी रहती है, लेकिन प्रशासन 4 गाड़ी आ गया मारे लगा डंडा दुकानदार लोग को, प्रशासन तो डॉक्टर वगैरह को भी बंद नहीं करवाया गया, लेकिन यहाँ बच्चे लोग का बीमारी है, डॉक्टर पास जाओ तो डॉक्टर भी नहीं देख रहा है बच्चे को। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मध्य प्रदेश के दमोह जिले में, यहाँ पर पीछे बहुत सारी ग्रोसरी शॉप्स हैं जो पूरी तरह से बंद हैं, लोग यहाँ पर ग्रोसरी खरीदने आ रहे हैं लेकिन नहीं मिल पा रही। प्रशासन ने दिन में सिर्फ 3 घंटे ग्रोसरी शॉप्स या फिर ज़रूरत की चीज़ें खरीदने के लिए छोड़ा है, जिसमें लोग दुकान खोल सकते हैं, लोग खरीदारी कर सकते हैं। पीछे आप साफ तौर पर देख सकते हैं लोगों ने अपनी दुकानों के बाहर सफ़ेद घेरे लगाए हुए हैं, और इससे लोगों को खरीदारी करते वक्त सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखने के लिए बनाया गया है। लोगों ने बताया जो दुकानदार हैं कि लोग ज़रूरत से ज़्यादा खरीदारी कर रहे हैं, हो सकता है वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि लगातार 21 दिनों तक लॉकडाउन रहने वाला है, लोगों को डर है कि कहीं उनके लिए ज़रूरत की चीज़ें कम ना पड़ जाएं।